हेलो प्यारे दोस्तों। आज हम आपको हार्ट से पैरेट बनाना सिखाएंगे। यहाँ से ऐसे ड्रॉ करेंगे, इसको यहाँ से ऐसे ड्रॉ करेंगे, इसको यहाँ से ऐसे मिला देंगे, फिर इधर भी ऐसे कर देंगे। फिर यहाँ पे एक सर्कल बनाना है, यहाँ पे एक सर्कल बनाना है, फिर इसकी हम आई बना देंगे, फिर यहाँ पे भी इसकी आई बना देंगे, फिर यहाँ पे इसकी चोंच बना देंगे। यहाँ पे इसको ऐसे कर देंगे, फिर इसकी टहनी बना देंगे पेड़ की। अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें।